रणजीत सिंह जी, वीरेंद्र सिंह जी की तरफ से इस यज्ञ में जो है प्रदान होते हैं, उनको बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ जी, 1100 रुपए गुप्तदान सज्जनों ने अपना नाम की घोषणा न कराने का कहा था, इसलिए उनकी तरफ से 1100 रुपए का भुगतान किया जाता है। उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद।